मित्रों नमस्ते। मैं डॉक्टर सचिन नांदेड़कर, डॉक्टर नांदेड़कर आयुर्वेद उपचार, आपकी बीमारी और हमारी जानकारी इस श्रृंखला में आपका स्वागत करता हूं। आज हम खांसी के बारे में जानेंगे। खांसी यह विकार आपके श्वसन तंत्र के संबंध में आता है। कभी भी कोई श्वसन तंत्र में कोई भी इन्फेक्शन हो जाता है या आपका व्याधि प्रतिकार क्षमता कम हो जाता है तो खांसी का उद्भव होता है। खांसी में भी सूखी खांसी या कफ वाली खांसी, ऐसा हम उसमें भेद कर सकते हैं, या उसके साथ में नई खांसी और पुरानी खांसी, यह भी खांसी का एक भेद है। खाली खांसी की लक्षण मात्र हो तो सादी दवाइयों से वो ठीक हो जाएगा, लेकिन अगर राजश्मा, ट्यूबरकुलोसिस जैसे गंभीर विकारों का अगर खांसी हो या कैंसर जैसे विकारों का लक्षण खांसी हो तो वो जल्दी ठीक नहीं होता, उसमें कुछ ना कुछ गंभीरता ज़रूर होती है। तो जब भी आपको खांसी हो तो क्या क्या उपाय आपको करने चाहिए वो मैं अब आपको समझाता हूँ। अगर आपको सूखी खांसी है तो मुलेठी आप चूस सकते हैं खाने के बाद में, या खड़ी शक्कर है वो भी अगर खाने के बाद में आप चूसेंगे तो खांसी जल्दी से कम हो जाएगी। उसके साथ में अगर कफ गिरा है, बलगम गिरा है, ज़्यादा खांसी है तो आप छाती पीठ अपना सेक सकते हैं हॉट वाटर बैग से, उससे भी खांसी जल्दी कम होती है। जब भी खांसी हो तो खाने में क्या मूलतः परहेज आवश्यक है, उसमें तली हुई चीज़ें आपको बंद कर देनी चाहिए। उसके साथ में फ्रिज की ठंडी चीज़ें भी आप बंद करेंगे तो खांसी जल्दी कम होगी। पानी गुनगुना या गर्म आप पिएंगे तो वो खांसी के लिए बेहतर रहता है। जब भी खांसी हो तो ज़रूर वो खांसी दूसरों में न फैले, इसलिए आप अच्छी तरीके से मास्क या आपका नैपकिन यूज़ करते हुए खांसी करेंगे तो इससे वो दूसरों में नहीं फैलेगी। ये भी चीज़ें उतनी ही आवश्यक है। जब भी आपको खांसी हो तो ठंडे पानी से बिल्कुल नहाना नहीं है, उल्टा आप गर्म पानी से नहाएंगे तो वो बेहतर रहता है। इसके साथ में खांसी के लिए बहुत सारी दवाइयाँ आयुर्वेद में है, जैसे श्वासकुठा रस है, कासकुठा रस है। लेकिन हाँ, ये दवाइयाँ अगर आपको उपयोग में लानी है तो ज़रूर अपने आयुर्वेदिक डॉक्टर से ज़रूर संपर्क करें। और कुछ खांसियाँ रहती है जिसमें खून गिरता है तो वो गंभीर लक्षण होते हैं, तो उसके लिए आपके डॉक्टर का सलाह, डॉक्टर को दिखाना ये ज़रूरी होता है। अगर आपको नई या पुरानी खांसी है या बीच बीच में खांसी आती है और वो कम नहीं हो रही है तो ज़रूर हमसे संपर्क करें। हमारा ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसे शेयर करें, इसे लाइक करें और हमारा वीडियो चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।